हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज मैं कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ। दोस्तों, डिफरेंस बिटवीन एम्ब्रोलाइट डी एंड एम्ब्रोलाइट एस के बारे में क्या डिफरेंस होता है। कौन सा सिरप सूखी खांसी के लिए यूज होता है, कौन सा सिरप ड्राई कफ के लिए यूज किया जाता है। तो दोस्तों, इसके लिए हम बात करेंगे। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप मेरे चैनल में न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और वीडियो को लास्ट तक देखें। जब तक आप लास्ट तक नहीं देखेंगे तब तक आप नहीं समझ पाएंगे कौन सा सिरप किस काम के लिए यूज किया जाता है। तो दोस्तों, विदाउट एनी वेस्टेज टाइम अपना वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करते हैं एम्ब्रोलाइट डी और एम्ब्रोलाइट एस में क्या डिफरेंस होता है। एम्ब्रोलाइट डी सिरप जो तो होता है मैन्युफैक्चरिंग टैबलेट इंडिया से होता है। कंपोजिशन की बात करो तो फिनाइलफेरिन 5 mg, क्लोरफेनावाइन माइलिएट 2 mg, डेक्स्ट्रोमेथार्फन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg पर 5 ml पाया जाता है, पर 10 ml पाया जाता है। एम्ब्रोलाइट एस की बात करें तो वो भी मैन्युफैक्चरिंग होता है टैबलेट इंडिया लिमिटेड से। कंपोजिशन की बात करें तो एम्ब्रोक्जाल 30 mg, गुआफेंसिन 50 mg, मेंथोल 0.5 mg एंड टर्बुटालिन 1.25 mg पाया जाता है। अगर एम्ब्रोलाइट डी के स्टोरेज की बात करें तो ये स्टोर बिटवीन बिलो 30 डिग्री में स्टोर करते हैं। यूज की बात करें तो एम्ब्रोलाइट डी यूज फॉर ड्राई कप के लिए यूज किया जाता है। एम्ब्रोलाइट डी जो कि सूखी खांसी के लिए यूज होता है। अगर साइड इफेक्ट की बात करें एम्ब्रोलाइट डी सिरप की तो नाउजिया, डायरिया, वोमिटिंग, हेडेक एंड अपर एब्डोमेन पेन, दिस इज कॉमन साइड इफेक्ट पाया जाता है। अगर एम्ब्रोलाइट एस की बात करें स्टोरेज के तो ये स्टोर बिलो 30 डिग्री में ये भी स्टोर करते हैं। यूज की बात करें एम्ब्रोलाइट एस की तो दिस इज यूज फॉर प्रोडक्टिव कफ, मतलब गिल्ली खांसी के लिए हम लोग एम्ब्रोलाइट एस सिरप यूज करते हैं। कॉमन साइड इफेक्ट की बात करें तो नाउजिया, रैशेस, डायरिया, इचिंग एंड स्वेटिंग पाया जाता है। एम्ब्रोलाइट एस की अगर एम्ब्रोलाइट डी की अगर हम डोज की बात करें तो 10 ml TID फॉर एडल्ट और 5 ml TID फॉर चिल्ड्रन अप टू द 7 ईयर आप दे सकते हैं। MRP की बात करें तो 98 रुपीज़ पर 100 ml पाया जाता है। एम्ब्रोलाइट एस के अगर डोज की बात करें तो 10 ml TID फॉर एडल्ट पर्सन और 5 ml TID फॉर चिल्ड्रन अप टू 7 ईयर हम लोग प्रीफर करते हैं। MRP की बात करें एम्ब्रोलाइट एस सिरप की तो 106 रुपीज़ पर 100 ml आपको हर एक मेडिकल शॉप में इजीली मिल जाएगा। दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी आप ये सिरप को यूज़ करते हैं, आप कोई भी प्रोडक्टिव कप या ड्राई कप पीने के बाद कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए। अगर आप पानी पियोगे तो आपका खांसी जल्दी से ठीक नहीं होगा। नेक्स्ट वन बात करते हैं मोड ऑफ एक्शन के। सबसे पहले एम्ब्रोलाइट डी सिरप के मोड ऑफ एक्शन के जानते हैं। एम्ब्रोलाइट डी सिरप में फेनाइलफेरिन पाया जाता है। इट इज़ द डिकंजेस्टेंट विच रिलीव द कंजेशन इन नोज। दूसरा, क्लोरफेनामाइन मेलिएट इज द एंटी एलर्जिक विच रिलीव एलर्जी सिम्टम्स। थर्ड वन बात करते हैं डेक्स्ट्रोमेथार्फन हाइड्रोब्रोमाइड। इट इज ए कफ सप्रेशन दैट रिलीव कफ फ्रॉम कफ सेंटर ऑफ द ब्रेन। दोस्तों, हम एम्ब्रोलाइट एस के मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो एम्ब्रोक्जाल है। एम्ब्रोक्जाल इट इज ए म्यूकोलाइटिक विच थिन और लूजन म्यूकस। अगर गुआफेंसिन की बात करते हैं तो इट इज ए एक्सपेक्टोरेंट डिक्रीज द स्टिकनेस ऑफ एयरवे सिक्रीशन। थर्ड वन मेंथोल की बात करें, मेंथोल इज ए सूदिंग एजेंट विच गिव कूलिंग सेंसेशन ऑफ द थ्रोट। नेक्स्ट वन टर्बुटालिन की बात करें, टर्बुटालिन इज ए ब्रोंकोडायलेटर विच रिलैक्स द मसल्स इन द एयरवे। तो दोस्तों, ये था हमारा मोड ऑफ एक्शन। अगर वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखें तो उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा आपको। और वीडियो को सब्सक्राइब, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।